मैं अब तुम लोगों को कुछ ऐसे नेचुरल साउंड सुनाने वाला हूँ जो कि मैंने खुद से रिकॉर्ड करे हैं भाई। और इनमें कोई भी छेड़छाड़ी नहीं है, बिल्कुल नेचुरल साउंड्स हैं भाई। और इनको सुनने के बाद तुम्हारा मन भाई बिल्कुल रिलीफ हो जाएगा, मतलब भाई तुम्हारा इनको बिल्कुल शांति मिलेगी। बस तुम लोगों को आँख बंद करना है और ये साउंड सुनने हैं भाई, बिल्कुल नेचुरल साउंड है। तो बस तुम लोग आँख बंद करो और इन साउंड्स को सुनो भाई। तो चलो